Alexa, play some Carnatic music. Hi, Febin, good morning. Hi, ma'am. Good morning. Febin, can you please get us the client's specs on the new fresh account, please? Fuck. Okay, so as soon as you know, just let me know because I need to close that out today. Dhruv, please don't be late today for K's parent-teacher meeting, okay? I'll see you then. तुझे यही चुपना पसंद है ना? Is there anything I'm missing? No, looks pretty good. Hi, Selvi. Hello. Bye, Selvi. What a brother. Vasu will not forget. Hi, Selvi. Good morning. Bye, Selvi. ಎಂಥ ಅಕ್ಕ ತಮ್ಮರಿ ಇವರು. Welcome back. This is RJ Swag, and today we're going to celebrate a very special day, and that is Raksha Bandhan. So, if you wish to send a special message to someone, to your brother or sister, or if you wish to dedicate, अरे यार एक्स्ट्रा ले लेना मेरे से जिससे मीटिंग थी उसने वेन्यू चेंज कर दिया Sir, how do I drive and change destination? ओह शिट इस बार भी इस बार भी एनीवेज हम वैसे वाले भाई बहन तो है ही नहीं। हाँ हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं यार अक्कू, मैं सुबह ही वो गायत्री का वीडियो देख रही थी। सो स्कैरी मैन। शी जस्ट प्लेइंग माइंड गेम्स जब आएंगे तब देखेंगे टिल देन लेट देम जस्ट क्रूज एंड स्टे आउट ऑफ आवर लाइव्स बट अगर वो यहाँ शिफ्ट हो जाए तो? मैंने अपने स्टेटस के बारे में उन्हें अभी तक कुछ नहीं बताया है। गायत्री विल गो मैड यार। ऑब्वियसली गायत्री है तू सब छोड़ रात को मिल और अपनी सामने राखी पार्टी करते हैं ठीक है चल बाय। बाय Hey. Hey, Akhil. How are you? Good, nice to meet you. Nice to finally meet you, yaar. वो लोकेशन चेंज की वजह से मेरे 30 मिनट और चले गए I'm sorry about this last minute change because I went there a little early, पर वो जगह की feel नहीं मिल रही थी मुझे यार। फील ओके देखो अखिल, जैसे कि आज की मूविंग थेरेपी, अलग-अलग लोकेशंस पे सेशंस, It's all about movement यार. That's the thing. Anyway, tell me, what do you really want to talk about? Yeah, so I'm the CTO and co-founder of this dating app called Ketchup. Okay. ऐप पे मेरे खुद के 2 प्रोफाइल्स हैं एक रियल जैसा हूं वैसा और दूसरी पैकेज की हुई प्रोफाइल पैकेज वाली से कैजुअल सेक्स लाइफ 9 on 10 और रियल प्रोफाइल कोई लड़की गलती से या डेस्परेशन में भी स्वाइप नहीं करती I mean, मैं जो हूं वो किसी को पसंद नहीं है और ये मैं जानता हूं So let's just get down to business. मेरी माँ बाप कमीने हैं। Well, ऑफ लेट सोचते सोचते बचपन की कुछ बातें सर में घूम रही हैं। You see, I was an overweight kid, and I absolutely hated it. On top of it, बाबा मुझे गोलू बुलाते थे। गोलू पेट अंदर। वो ऐसा क्यों करते थे? बाबा उन्होंने कुछ बिजनेस स्टार्ट किए थे पर एक के बाद एक फेल हुए So he went full spiritual and became a stay-at-home बाबा जी and a part-time dad. So उन्हें लगता है कि लाइफ में सब कुछ एक जोक है You know, मोह माया I guess फेलियर से कोप करने के लिए ये हाई रोड ले ली तो बच्चों की प्रॉब्लम्स उन्हें मजाक लगती थी So, mother, tell me about her. गायत्री ओवर अचीवर है वर्कहॉलिक है